हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए नई वीडियो लाए हैं। मोस्टली प्रिंटर्स में ये प्रॉब्लम आ जाती है। हम इसको ऑन करके देखते हैं। चलो फ्रेंड, इसको खोलते हैं। ये 2 नट लगे हैं। इनको खोल लीजिए। दूसरा भी खोलिए। यहाँ पे हल्की सी जगह बनी होती है, उसको यहाँ पेचकस डाल के कर लीजिए। इसको भी यहाँ से ये देखिए। यहाँ पे ये नट खोलना है, ये पोर्शन खोलना है। इसमें खोल के देखेंगे फिर हम। ये स्कैनर को प्रॉपर साफ कर लीजिए। देखिए, बिल्कुल ब्लोअर की सहायता से। चलो हम फ्रेंड इसको पैक करके देखते हैं। कार्ड इसका अच्छी तरह साफ कर लिया। तो चलिए फ्रेंड, हम इसको चेक करते हैं ऑन करके। यहाँ पे सेंसर लगा होता है, ये वाला। इसको प्रेस करेंगे, हम देखते हैं प्रॉपर। तो चलो हम इसको पैक करते हैं बड़े प्यार से। पहले इसके स्क्रू लगा दें। चलिए फ्रेंड, हम प्रिंट निकाल के देखते हैं इसके कि हमारा प्रिंट कैसा आ रहा है। ये देखिए, प्रॉपर इनिशियलाइज हो रहा है हमारा प्रिंट।